बाबा साहेब भीमराव अंबेडकर जी की अब एक सौ चौंतीसवीं जयंती है आपने ने जलंधर प्रदर्शन जारी रखा है पीएम तानाशाही विरोध जोड़ा है आम आदमी पार्टी प्रदर्शन कर रही है लीडरशिप जलंधर है संविधान बचाओ तानाशाही हटाओ प्रोग्राम का जो आयोजन है किया जा रहा है कारपोरेशन चौक जलंधर विखे ज लगातार धरना है वह जारी है तो जलंधर आम आदमी पार्टी के वालों प्रदर्शन किया जा रहा है पाब की पूरी लीडरशिप उजूद है पीएम दानाशाही हटाओ त संविधान बचाओ जड़ा नारा लगा के इसके खिलाफ है प्रदर्शन किया जा रहा है और आज संविधान बचाओ की गल की जा रही है और तानाशाही खत्म करने की गल की जा रही है और साथियों बाबा साहब जी हमेशा सोच रही है कि कोई भी समाज किसी भी समाज की जेर तरक्की देखनी है तो उसका उस समाज महिलावान ने कि तरक्की यह देखना हो ही द प्रोग्रेस ऑफ कम्यूनिटी बाय द डिग्री ऑफ प्रोग्रेसिंग चीफ सो जिस समाज सा महिलावान साड़िया भैन सा बच्चिया जिनिया ज्यादा शिक्षित हो समाज जोड़ा है उन्ना ही ज्यादा शिक्षित होगा उन्ना ज्यादा प्रोग्रेसिव होगा और मेनिया खुशियाँ कि मिशन से पहरा पढ़ो जुड़ो तो संघर्ष करो एजुकेट ऑर्गेनाइज एंड एजुकेट जो उस पहरा पैरा दिता जो पढ़ाई पे निरंतर एजुकेशन से काम किया स्कूल ऑफ आइलेंस और काम किया मैं समझता कि उन्होंने बहुत वो श्रद्धांजलि है और इसको भी अगर जाके जेकर अच्छा सब तो ज्यादा तो प्रभावित मौजूदा सरकार के काम तो हो जिसको प्रभावित होकर अज मैं इस पार्टी की सोच के ना आया आम आदमी पार्टी की सोच ना आया वो इतिहासिक काम ਜਿਹੜਾ ਆਜ਼ਾਦੀ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਪਹਿਲੀ ਵਾਰ ਪੂਰੇ ਦੇਸ਼ ਤੇ ਵਿੱਚ ਜੇਕਰ ਕਿਸੇ ਨੇ ਕੀਤਾ ਤੇ ਆਮ ਆਦਮੀ ਪਾਰਟੀ ਦੀ ਸਰਕਾਰ ਨੇ ਐਡਵੋਕੇਟ ਜਨਰਲ ਆਫਿਸ ਤੋਂ ਲੈ ਕੇ ਲਾ ਹੁਦਨੂ ਰਿਜ਼ਰਵੇਸ਼ਨ ਦੇਣਾ ਇਹ ਬਹੁਤ ਵੱਡਾ ਕ੍ਰਾਂਤੀਕਾਰੀ ਅਪਰਾਹ